जाएंगे। बाइक पार्क लगानी है भैया, कहीं भी लगा दो। ठीक है, शुक्रिया। चल उधर जा। हाँ क्या चाहिए? चाहिए चाहिए। आप पता क्या होना है, अब हमने नीचे उतरना है, अब नीचे उतरना है, अब सर्दी कम हो जानी है। मसला पता क्या, जो लोकल्स होते हैं ना, जो ये हाईएस वाले और कोस्टर वाले हैं, ये बड़ी स्पीड से आ रहे होते हैं। अब इनकी वजह से ना हमारे जैसे जो लोग होते हैं ना, वो नहीं होते हैं, वो यार अगर अच्छी जगह से मरे खुशहाल हो। जाना ऊपर है, ऐसे हमको हाला भी जा रहे हैं ना, नीचे नमाज पढ़ेंगे। फटाफट 2-2 पॉइंट आराम नाल अल्लाह की इबादत करी पढ़ांगे 2-2 ही।
पानी आया होगा स्टार्ट आजकल तो। देख रहे पानी बहुत यार जगह मुझे अब ज़ुबानी याद है, मुझे पता है किधर से चाट खानी है, किधर से पानी पीना है। फ्री पार्किंग इधर ही खड़ी ना कर सकते। इधर सही नहीं है, इधर इधर गाड़ी रखवाते ना, इधर लगा दे। इधर चलो उधर खाना पीना करेंगे। नहीं हमने नमाज़ पढ़नी है बस। पीछे नहीं जाएंगे, नीचे देखते हैं, चक्कर लगा लें। पकौड़ा खाने पीने का भी मूड नहीं है, हो सकता है चाय पी लें हम लोग। एक दो पीस फिश के कर दो। हाँ यार चप्पल उतार लेते ना वैसे। चाय कितनी जगह पे है? यार कहाँ पर है? सौ का तो नहीं है, सब रेडी है। 100 का चलो 2 कप ले आओ, अच्छी जगह चाहिए। बड़ा कवर नहीं, खाना कुछ नहीं हमने। किधर बैठना? ड्राइवर आपकी वो की जगह नहीं है? जगह है लेकिन वो फूल उतार के पार जाना पड़ेगा। चले जाएंगे, कोई मसला नहीं। हम लोग वो आगे लाल 4 पे दो बच्ची खड़ी है जिसमें प्लेट एक पड़ी है। हाँ उधर जाएगा, ठीक है। उधर तो फैमिली बैठी हुई है, फैमिली अलग है, ऊपरी खड़ा हुआ है। ठीक है। जब इधर घूमे फिरना चाहती है। ये पानी चारपाई पे मज़ा आता है, चारपाई पे मज़ा आता है। ये शूज़ और ये चीज़ मैं यहीं पे रख रहा हूँ। चल फिर यूट्यूब पर चौबे चलते हैं, कार में शूज़ उतार के। पानी ज़्यादा था ना, आगे हो आगे हो। यहाँ पे 40 आ रहा है। ये बाग की तरफ जाता है। हाँ सामने देखते हैं।
है कोई? ये 12 बजे तो दिन टाइम आया होगा ना? मेरी रात को पहुंचा ना, लेकिन उसको ना तो लोकेशन अब तो मुझे लाइव से आ रहा वो देखिए ठीक है। साथ वाला भी था, लेकिन मैंने ये प्रेफर किया क्योंकि इसमें विंडो है। दिस इज़ द रूम एंड इट इज़ फॉर 1500 ईच नाइट। एसी वाला रूम भी है। नहीं ठीक है।